નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ત્રણના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર ચાર ઉઠો ધરા કે અમર સપૂતો તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વઅધ્યયન પોનું પોસ્ટર પણ અહીં આપેલ છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અહીં તમને સૌ સારાંશ પણ આપી દીધેલો છે શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન નંબર એક निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट कर लिखिए। नंबर आपने पंक्ति कलियां खेल रही है और प्रत्येक फूल मुस्कुरा रहे हैं। सारे देश में स्वतंत्रता के सूर्य का प्रकाश फैला हुआ है ऐसा लगता है जैसे भारत माता का शरीर आज सुनहरा हो रहा हो हे देश के सपूतो तुम हे अपनी मंगलमय वाणी से इस संसार रूपी उद्यान को गुंजित करना है चलो त्यार अपने बीजे कव्य पंक्ति आप भावार्थ तो जुए कवि देश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है यहाँ की कल्याणकारी सारी विद्याएं ही तुम्हारी संपत्ति है तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाने हैं और नए योग का आह्वान करना है तुम्हें सभी प्रकार का ज्ञान पाकर देश का भविष्य उज्जवल बनाना है प्रश्न बे ओ। संक्षिप्त में उत्तर लिखिए नंबर एक नई प्रातः है नई बात है नई किरण है नई का अर्थ स्पष्ट कीजिए तो आजादी की नई सुबह में नई चर्चाएं हो रही है नए विचारों की किरण फैली रही है सब अपने जीवन में नए प्रकाश का अनुभव कर रहे हैं। नंबर बी कवि नया राग कहाँ भरने के लिए कहते हैं क्यों कवि कहते हैं धरा के सपूत इस नवयुग की वीणा में नए राग और गान भरेगे क्योंकि स्वतंत्रता पाने के बाद हमारे देश में नया युग आया है नंबर त्रन हमें रक्षा और पुजारी बनकर क्या करना है कवि देश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है यह मंदिर ही हमारी शुभ संपत्ति है इसलिए हमें ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाकर नए युग का आह्वान करना है नंबर चार कवि नवयुग का आह्वान किस प्रकार करना चाहते हैं स्वतंत्रता का लाभ जन जन तक पहुंचाकर लोगों में नए प्राण फूक कर और कवि ज्ञान से सैकड़ों दीपक जलाकर नवयुग का आह्वान करना चाहते हैं प्रश्न बे ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक कविधरा के अमर सपूतों से क्या चाहते हैं तो जवाब से सदियों की गुलामी के बाद हमारे देश को स्वतंत्रता मिली है कवि चाहते हैं कि देश के युवक स्वतंत्रता के बाद देश का नवनिर्माण करें, वो लोगों के जीवन में नया उत्साह भरे उनमें नए प्राणों का संचार करे युग युग के मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान दे, अपनी मंगलमय वाणी से संसार रूपी उद्यान को गुंजित करे वे तरह तरह का ज्ञान प्राप्त कर देश का भविष्य उज्जवल बनाए इस प्रकार कवि माहेश्वरी जी धरा के सपूतों से अनेक अपेक्षाएं रखते हैं नंबर बे देश के नवनिर्माण के लिए आप क्या क्या करना चाहेंगे देश के नवनिर्माण का कार्य करना मैं अपना कर्तव्य समझता हूँ इसके लिए मैं अपने मोहल्ले में एक मित्र मंडल की स्थापना करूँगा इस मंडल के माध्यम से साक्षरता का प्रसार किया जाएगा निर्धन परिवारों के विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तकें दी जाएगी हम अपने मोहल्ले में एक वाचनालय खोलेंगे यहाँ बैठकर लोग अखबार पढ़ सकेंगे मंडल की तरफ से वृक्षारोपण किया जाएगा और समय समय पर आरोग्य शिविर लगाए जाएंगे नंबर त्रन इस कविता में कौन सी बातें हैं जिन्हें तुम अपने जीवन में उतारना चाहोगे उठो तरह के अमर सपूतों कविता की निम्नलिखित बातें में अपने जीवन में उतारना चाहूँगा मैं अपने देश से प्रेम करूँगा मैं केवल अपने लिए नहीं बल्कि देश के लिए जीऊँगा मैं सारे देशवासियों को अपना मानूंगा मैं खून मान लगाकर पढ़ूंगा खूब पढ़ लिख कर अपने ज्ञान का उपयोग देश की सेवा में करूँगा मैं चाहता कि मेरी योग्यता का लाभ देश को मिले नंबर पाँच मैं ऐसे काम करूँगा जिनसे देश का गौरव बढ़े नंबर छः मैं देश की रक्षा करने में कभी पीछे नहीं हटूँगा વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આવી છે જ્યાં બધા જ તમામ વિષયના સોલ્યુશન પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક્ટ નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણે ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો પ્રશ્ન નંબર ત્રણ કવિ ના કો નીચે દઈએ ગયે પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ कविता है प्रश्नों जवाब लख सही विकल्प चुनकर चौरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर एक प्रकृति के हर एक स्वरूप में हमें ईश्वर के अद्भुत शक्ति के दर्शन होते हैं कौन सी पंक्ति का भावार्थ है तो जबल से बात बात में पाओगे तुम ईश्वर की चतुराई को नंबर बी सूर्य चंद्र उदाहरण के अनुसार कौन सी जोड़ कविता में नहीं है ध्यान नंबर बालक के लिए इस कविता में कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है मंडल बादल के लिए प्रश्न नंबर चार कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक कवि ने हमसे ध्यान लगाकर क्या देखने के लिए कहा है क्यों तो कवि ने हमसे ध्यान लगाकर इस जग की सुधराई को देखने के लिए कहा है क्योंकि ईश्वर की बनाई हर एक चीज़ में हमें चतुराई देखने को मिलती है त्यार जो नंबर कवि ने किसकी शोभा को अद्भुत कहा है क्यों तो कवि ने सूर्य चंद्र की शोभा को अद्भुत कहा है क्योंकि वह बारी बारी से दिन और रात में आते हैं नंबर त्रन दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए ईश्वर तो परमेश्वर खुदा परमात्मा फूल तो पुष्प कुसुम नंबर चार इस कविता में कौन कौन से तत्व समाविष्ट है सूर्य चंद्र तारे फूल पक्षी नदिया सरोवर झील भौरा वर्षा जैसे तत्व समाविष्ट है नंबर पांच इस कविता को योग्य शीर्षक दीजिए अद्भुत प्रश्न नंबर चार चित्र में चित्र के आधार पर अपने शब्दों में कविता लिखिए जिनसे इन शब्दों का उपयोग हुआ हो तो जो अँ ने कविता अपेली है तितली राणी तितली रानी, कितनी प्यारी कितनी सियानी रंग रंगे पंख सीझले रंग बेरंगी तितली आई तो आ रीतना पंक्ति रही रहे प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा पहचान कर उसका जातिवाचक संज्ञा में परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए भाववाचक संज्ञा के रूप में और जातिवाचक संज्ञा के रूप में नंबर एक क्या तुम यह जिम्मेदारी उठाओगे तो कोई भी यह जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं है नंबर बी संतुष्ट व्यक्ति खुशी से भर उठा तो उसके जीवन में बहुत सारी खुशियाँ आईं नंबर तरन मेरी दुआ आपके साथ है माँ की दुआएं कभी बेकार नहीं जाती नंबर चार विज्ञान ने दूरी कम की है हवाई जहाज ने कई देशों की दूरियां कम कर दी है नंबर मैं प्रार्थना करता हूं। बच्चों की प्रार्थनाएं काम कर गए प्रश्न छब्द शब्दकोश का उपयोग करके नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद आने वाले शब्द लिखिए नंबर एक कमल तो कमला गुरु तो गुरुत्व बालक बालिका पुष्प पुष्पक विहंग तो विहंगम ज्ञान तो ज्ञान कोश प्रारंभ प्रारंभिक निर्माण निर्माणाधीन धरती धरती पुत्र सरस्वती सरस्वती पूजा प्रश्न जब आपके मित्र में आप कौन कौन से गुण देखना चाहते हैं? वे इस शब्द पहली से खोज कर लिखिए સત્યનિષ્ઠા ઈમાનદારી જ્ઞાની હસમુખ ધૈર્યવાન સહનશીલતા સમજદાર તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વા પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે